संसद में दहाड़े किसानों की सबसे मजबूत आवाज आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह। शेर संजय सिंह ने भरी संसद में 750 किसानों की हत्यारी भाजपा को दिखाया आईना। सर, मुझे आज बहुत खुशी हुई कि आज भारतीय जनता पार्टी किसानों की बात कर रही है, जिस पार्टी के हाथ 750 किसानों के खून से रंगे हैं। भाजपाइयों, तुम किसानों के हत्यारे हो। किसानों से झूठे प्रेम के नाम पर संसद को चलने से नहीं रोक सकते। संसद में जनप्रतिनिधियों के हर एक सवाल का जवाब तो देना पड़ेगा।